हाँ जी, सत श्री अकाल जी। एक जिधर नू जमाना तुरै जांदा है, सिस्टम तुरै जांदा है, ते वो जिवें कहिंदे हुंदे लोड़ काढ़ दी माँ। एक कहावत है भी जिवें जिवें लोड़ पैंदी है किसे चीज़ दी, ते उवें उहदी काढ़ काढ़ मीन जो उहदा उहदा सल्यूशन भी निकलदा, ते उहनूं कहा जांदा लोड़ काढ़ दी माँ। ਤੇ ਅੱਜ ਦੇ ਟਾਈਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਜਿਹੜੇ ਹੈਗੇ ਨਾ, ਉਹ ਜਿਹੜਾ ਨੌਜਵਾਨ ਵਰਗ ਆ ਉਹ ਉੱਠ ਕੇ ਬਾਹਰ ਨੂੰ ਕੈਨੇਡਾ ਅਮਰੀਕਾ ਜਾਂ ਹੋਰ ਕੰਟਰੀਆਂ ਵਿੱਚ ਤੁਰਿਆ ਜਾਂਦਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਪੰਜਾਬ ਦੀ ਵਿੱਚ ਤਾਂ ਸਾਨੂੰ ਪਤਾ ਹੀ ਹੈ ਵੀ ਸਾਡੀਆਂ ਸਰਕਾਰਾਂ ਨਿਕੰਮੀਆਂ, ਤੇ ਦੂਜੀ ਗੱਲ ਵੀ ਕਰਪਸ਼ਨ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੈ, ਤੇ ਫਿਰ ਹਰ ਇੱਕ ਪੇਰੈਂਟਸ ਇਹ ਚਾਹੁੰਦਾ ਹੈ ਵੀ ਸਾਡਾ ਜਿਹੜਾ ਬੱਚਾ ਉਹ ਇੱਥੋਂ ਕਿਹੜਾ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਇੰਡੀਆ 'ਚੋਂ ਬਾਹਰ ਨਿਕਲੇ, ਚਾਹੇ ਉਹ ਦੁਬਈ ਹੋਵੇ, ਚਾਹੇ ਉਹ ਕਨੇਡਾ ਹੋਵੇ, ਅਮੈਰੀਕਾ ਹੋਵੇ, ਆਸਟ੍ਰੇਲੀਆ ਹੋਵੇ, ਕਿਤੇ ਵੀ ਹੋਵੇ, ਪਰ ਇੱਥੋਂ ਕੇਰਾ ਖਿਹੜਾ ਛਿੜਾ ਕੇ ਭੱਜ ਲਏ। ਅਤੇ ਉਹਦੇ ਵਾਸਤੇ ਮਾਂ ਬਾਪ ਕੀ ਕਰਦਾ? ਹੁਣ ਜਿਹੜੀ ਮੁੰਡਿਆਂ ਦੀ ਹੁੰਦੀ ਆ ਉਹ ਜਿਹੜੀ ਉਹ ਪੜ੍ਹਾਈ ਲਿਖਾਈ ਠੀਕ ਠਾਕ ਹੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਅਤੇ ਖਾਸ ਕਰਕੇ ਇੰਗਲਿਸ਼ ਬਹੁਤ ਵੀਕ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਅਤੇ ਇੰਗਲਿਸ਼ ਜਿਹੜੀ ਵੀਕ ਹੋਣ ਦੇ ਕਾਰਨ ਉਹ ਜਿਹੜਾ ਆਈਲੈਟਸ ਦਾ 2-4 ਵਾਰ ਜਿਹੜਾ ਐਗਜ਼ਾਮ ਦਿੰਦੇ ਹੈ, ਅਤੇ ਉਹ ਮੋਟੀ ਮੋਟੀ ਗੱਲ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਬੈਂਡ ਵਾਜੇ ਜੇ ਜਿਹੜੇ ਪੂਰੇ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੇ ਗੇ। ਅਤੇ ਹਾਂਜੀ ਬਾਈ, ਵਿੱਚੋਂ ਤੁਹਾਡਾ ਹੋ ਲੈਣਾ ਪੰਜਾਬੀ ਅਤੇ ਪੰਜਾਬੀਅਤ ਦਾ ਬਾਹਰ ਬੈਠ ਕੇ ਜਲੂਸ ਕੱਢਣ ਵਾਲਾ ਤੀਜਾ ਜੈਂਟ ਹੈ ਬਾਸੀ। ਯੂ ਆਰ ਰਾਈਟ ਬੇਬੀ, ਸੱਚੀ ਬ੍ਰਦਰ, ਲਵ ਯੂ, ਸਹੀ ਲਿਖਿਆ ਤੁਸੀਂ। ਅਤੇ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਜਦੋਂ ਆਈਲੈਟਸ ਨਹੀਂ ਨਿਕਲਦੀ ਮੁੰਡੇ ਵਾਲਾਂ ਤੋਂ, ਅਤੇ ਉਹ ਕੁੜੀ ਵਾਲਿਆਂ ਨਾਲ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰ ਲੈਂਦੇ ਆ ਵੀ ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਬੇਟੀ ਅਤੇ ਤੁਹਾਡੀ 'ਤੇ 40-50 ਲੱਖ ਰੁਪਈਆ ਜਿਹੜਾ ਬਾਹਰ ਲੱਗਣਾ, ਫੀਸਾਂ ਫੂਸਾਂ ਭਰਨੀਆਂ ਅਸੀਂ ਭਰਾਂਗੇ। ਅਤੇ ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇਹ ਹੁੰਦਾ ਵੀ ਸਾਡਾ ਬੇਟਾ ਵੀ ਇਸ ਕੁੜੀ ਦੇ ਜ਼ਰੀਏ ਬਾਹਰ ਨਿਕਲ ਜੇ, ਮੇਨ ਪਰਪਸ ਬਾਹਰ ਜਾਣ ਦਾ ਹੁੰਦਾ। ਅਤੇ ਕਈ ਵਾਰੀ ਤਾਂ ਇਹ ਰਿਸ਼ਤੇ ਉਹ ਹੁੰਦੇ ਆ ਜਿਹੜੇ ਯਾਨੀ ਕਿ ਪਰਮਾਨੈਂਟ ਰਿਸ਼ਤੇ ਕੀਤੇ ਜਾਂਦੇ ਆ, ਅਤੇ ਕਈ ਵਾਰੀ ਇਹ ਰਿਸ਼ਤੇ ਜਿਹੜੇ ਹੁੰਦੇ ਆ ਉਹ ਜਗਾੜੂ ਰਿਸ਼ਤੇ ਹੁੰਦੇ ਆ। ਮੁੰਡੇ ਵਾਲਿਆਂ ਨੂੰ ਵੀ ਪਤਾ ਹੁੰਦਾ, ਕੁੜੀ ਵਾਲਿਆਂ ਨੂੰ ਵੀ ਪਤਾ ਹੁੰਦਾ ਬਾਹਰ ਜਾ ਕੇ ਅਸੀਂ ਦਫਾੜ ਹੋ ਹੀ ਜਾਣਾ, ਉਹ ਆਪਦੇ ਰਸਤੇ ਅਸੀਂ ਆਪਦੇ ਰਸਤੇ। ਪਰ ਕਈ ਵਾਰੀ ਮੁੰਡੇ ਵਾਲੇ ਉਹ ਹੁੰਦੇ ਆ ਜਿਹੜੇ ਕਹਿੰਦੇ ਹੁੰਦੇ ਆ ਵੀ ਅਸੀਂ ਪੱਕੇ ਤੌਰ 'ਤੇ ਰਿਸ਼ਤਾ ਕਰਾਂਗੇ, ਅਤੇ ਜਾਂ ਕੁੜੀ ਵਾਲੇ ਉਹ ਹੁੰਦੇ ਜਿਹੜੇ ਕਹਿੰਦੇ ਹੁੰਦੇ ਅਸੀਂ ਪੱਕਾ ਰਿਸ਼ਤਾ ਕਰਾਂਗੇ, ਅਤੇ ਵੀ ਅਸੀਂ ਉਹ ਜੁਗਾੜ ਨਹੀਂ ਕਰਨਾ ਬਾਹਰ ਜਾਣ ਵਾਸਤੇ। ਅਤੇ ਜਦੋਂ ਰਿਸ਼ਤੇ ਦੀ ਗੱਲਬਾਤ ਤੁਰ ਪੈਂਦੀ ਹੈ, ਚੱਲ ਪੈਂਦੀ ਹੈ ਰਿਸ਼ਤੇ ਦੀ ਗੱਲਬਾਤ, ਅਤੇ ਉਦੋਂ ਕੋਈ ਨਾ ਕੋਈ ਬੰਦਾ ਮੇਰੇ ਵਰਗਾ ਮਾਤੜ ਜਾ, ਉਹ ਕਹਿ ਦਿੰਦਾ ਮੈਂ ਫਲਾਨੇ ਪਿੰਡ ਦੀ ਕੁੜੀ ਹੈ, ਅਤੇ ਇੰਨੇ ਬੈਂਡ ਹੈ, ਅਤੇ ਮੈਂ ਰਿਸ਼ਤਾ ਕਰਾ ਦਿੰਦਾ। ਅਤੇ ਕੁੜੀ ਵਾਲਿਆਂ ਨੂੰ ਕਹਿੰਦਾ ਵੀ ਫਲਾਨੇ ਪਿੰਡ ਦਾ ਮੁੰਡਾ ਹੈ, 2-4 ਕਿੱਲੇ ਪਹਿਲੀ ਆਉਂਦੀ ਹੈ, ਵਿੱਚੋਂ 2 ਕਿੱਲੇ ਵੇਚ ਕੇ ਕੁੜੀ 'ਤੇ ਲਾ ਦੂਗਾ, ਅਤੇ ਮੈਂ ਰਿਸ਼ਤਾ ਕਰਾ ਦਿੰਦਾ। ਕਹਿਣ ਦਾ ਮਤਲਬ ਗਿੱਟ ਮਿੱਟ ਕਰ ਦਿੰਦਾ। ਹੁਣ ਜਿਹੜੇ ਗਿੱਟ ਮਿੱਟ ਕੀਤੇ ਹੋਏ ਰਿਸ਼ਤੇ ਹੁੰਦੇ, ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਰਿਸ਼ਤੇ ਨਹੀਂ, ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਜੁਗਾੜਬਾਜ਼ੀ ਕਿਹਾ ਜਾਂਦਾ। ਅਤੇ ਉਹ ਜਦੋਂ ਜੁਗਾੜਬਾਜ਼ੀ ਲੱਗ ਜਾਂਦੀ ਹੈ, ਓਬਵੀਅਸਲੀ ਕੁੜੀ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਹੈਗੇ ਆ ਉਹ ਜੇ ਸਟੱਡੀ ਉਹਨੇ ਕੀਤੀ ਹੈ ਤਾਂ ਉਹਦੀ ਬਾਹਰ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਆ ਉਹ ਫਾਈਲ ਲੱਗ ਜਾਂਦੀ ਹੈ। ਅਤੇ ਜਦ ਉਹ ਹਾਲ ਚਾਲ ਠੀਕ ਹੈ ਬਾਈ ਜੀ, ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ, ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਜਸਵਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਮਾਨ ਸਾਹਿਬ, ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ। ਅਤੇ ਜਦੋਂ ਉਸ ਕੁੜੀ ਦੀ ਬਾਹਰ ਫਾਈਲ ਲੱਗ ਜਾਂਦੀ ਹੈ, ਅਤੇ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਮੁੰਡੇ ਜਿਹੜੇ ਹੁੰਦੇ ਉਹ ਵਿਚਾਰੇ ਇੱਧਰ ਹੀ ਬੈਠੇ ਰਹਿ ਜਾਂਦੇ, ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਜੀ ਉੱਧਰ ਜਾ ਕੇ ਕੁੜੀ ਬਦਲ ਗਈ। ਅਤੇ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਜਿਹੜੇ ਰਿਸ਼ਤੇ ਵਿੱਚੋਂ ਇਹੋ ਜਿਹੇ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਆ ਵੀ ਉੱਧਰ ਕੁੜੀ ਬੁਲਾ ਵੀ ਲੈਂਦੀ ਹੈ, ਪਹੁੰਚ ਵੀ ਜਾਂਦਾ ਮੁੰਡਾ, ਉੱਥੇ ਜਾ ਕੇ ਫਿਰ ਸੈਟਿੰਗ ਨਹੀਂ ਬੈਠਦੀ, ਅਤੇ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਆਉਂਦੇ ਆ ਉਹ ਬਾਸੀ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਸ਼ੋਅ 'ਤੇ। ਅਤੇ ਬਾਸੀ ਸਾਹਿਬ ਕੌਣ ਹੈ? ਸ਼ਾਇਦ ਸਾਡੇ
इंडिया वाले लोगों को थोड़ा जहा उदों पता लगता भी बासी साहब कौन है, जदों बासी साहब को जाना पै जाता उदों पहला नहीं पता लगता भी बासी साहब कौन है। बासी साहब वो इंसान है जिहड़ा रिश्तियां नूं ताड़ ताड़ इज्जतां दा नंगा नाच कराउण वाला बंदा बासी, जिहदी जे किसी परिवार की धरी ढकी रह जांदी भी होवे उन्हों सवार के नंगा करके स्वाद लेने वाला बंदा बासी। मेरे ख्याल कनेडा का कितने बनाया हुआ वो जिते बैठ के स्वाद लेंदा। इस बंदे इन्नी तमीज नहीं गी भी जिन्हों की मैं गल करदा वो मेरे पंजाब दियां धीआं भैण जा जिन्हों की मैं गल करदा वो मेरे पंजाब के पुत्र है, मेरे पंजाब के भरा है या मेरे पंजाबी है। अरे बासी वो है भी जिमें आप कह नहीं होंगे थाने च बौकर खड़ी रखी होंगी पुलिस वाले की, सियाने बंदे कहते होंगे पुलिस वाले की बौकर तां खड़ी होंगी है तो बासी की भी बौकर तां खड़ी रही है। इनू यह वेट रही है हमेशा भी कि अज जुलूस निकले परिवार का, तो मैं आपके शो से लेके आव फिर पुछदा की है। अच्छा अच्छा हाँ जी बेटा, हाँ जी बेटी, अच्छा बेटी तो बेटी आपके साथ कितने बार शारीरिक संबंध बना? अच्छा रजाई में आप दोनों थे, एक ही बार में दो बार शारीरिक संबंध बना या रजाई से दो बार निकले दो बार शारीरिक संबंध बना? अच्छा एक रात च तुसी दो बारी कीता? अच्छा तुसी हनीमून ते गए सी उत्थे शारीरिक संबंध थोड़े बने? किन्ने वारी बने? ओ माई गॉड तो फिर अं कहता भी जिमें शरीरक संबंध वो कुड़ी नाल नहीं जिमें बासी नाल बन गए होंगे। फिर ऐ लगता ओ माई गॉड भी शरीरक संबंध कुड़ी नाल बने, तू सारा एडा मूंह टड्डा ओ माई गॉड भी जिमें ये बने होंगे वो है बासी। जिहड़े बंदे ने ठेका लिया वै भी जे कोई पंजाब की धी बहन की इज्जत ढकी ढकाई रह भी जाए उन्हों सवार के नंगा करना आपके शो ते ये बासी है। तो साडा कनेडा अमेरिका इंग्लैंड तो फलाना ढींगड़ा सारिया कंट्रियां बासी के शो न ए बैठिया वेट कर दया होंगे भी जिम्मे एक बहुत तकड़ी संगत लगन वाली है इदू बाद अमृत छकया जाऊगा कौन है बासी। मैं बासी ने पूछना चाहना है जे उन्हां धीआं भैणां दी जगह ते तेरी आपदी धी भैण होंदी या होवे तू ऐ पुछेगा उन्हूं शो ते बुला के भी तेरे नाल किन्ने वारी होया की होया? रजाई च बड़े जदों तुसीं भी इक्के वारी हो गया दो तीन वारी के जदों रजाई च तुसी वड़े एक वारी होया एक वारी फिर बाहर निकले रजाई चो फिर दूजी वारी जदों तुसी रजाई च वड़े उदों फिर दूजी वारी होया जे उहदी थां ते थोड़ी आपदी कोई धी भैण होवे बासी साहब मैं थोनू ही पुछदा सीधा फिर ऐ सवाद जे लाऊंगे ओ माई गॉड अच्छा किवें होया? की हो गया? ये बासी। फिर बंदे बड़ा टका टका के जो दसू बेटी तू आपकी पंजाबी भुल गई, एक कुड़ी सी अपने पंजाब की मेरे ख्याल मैं फिर भी एरिया भी नहीं कहना चाहता भी कितों की सी समझोगे तुम कितों की सी वो कुड़ी उधर गई तो चलो बच्चे जो होंगे ना यंग एज के तकरीबन कॉपी किसी ना किसी कर लेंगे उस कुड़ी ने गोरिया कॉपी कर लिया। जो उन्हें गोरिया छेती कॉपी कर लिया वो कुड़ी गोरिया वांगू बोलन लग गई तो इस बासी ने उस कुड़ी का इन्ना जुलूस कढ़िया भी चलो वह तो बच्ची है कोई किसी भी कॉपी कर करता हो सकता है ना जिन्हों जिहड़ा बंदा चंगा लगता होनू कॉपी करने की कोशिश करता। उस कुड़ी ने बहुत छोटी उम्र की साड़ी बच्ची सी पंजाब की तो उस कुड़ी ने गोरिया जड़ी कॉपी किया भी उन्होंने बोलन लग गई। इस बंदे ने उहदी इन्नी बेइज्जती की, अच्छा सानू तो इन्ने साल हो गए
बेटा बेटा सानू तो इन्ने साल हो गए इत्थे आए नूं असीं पंजाबी नहीं छड्डी। भी इहनूं पुछे कोई तू साड़ा छड्डा की है, तू कला बोलदा ही पंजाबी है, दलपुणा तेरे नालों वध कौन करदा, तू उत्थों तक पुछदा है भी किन्ने वारी रजाई च वड़िया, किन्ने वारी रूम च रखिया, किन्ने वारी की होया, किन्ने वारी की होया, हजे तू आपदे आप नूं कहना भी असीं पंजाबी नहीं छड्डी। जे कला बोलदा पंजाबी जा ना ते बाकी तेरा जिहड़ा सारा सॉफ्टवेयर है ना तेरे अंदर, मैनू नहीं लगता तू पंजाबी भी है किसी पासे। आइडिया ढीठपुणा आईडी जिवें कहिंदे तू आपदे ना पिछों पल्ला चकता, पिछों पल्ला पता कौन चकदा हुंदा, तू चक्या वे तैनू ऐ लगी जांदा भी मैं बहुत घैंट बंदा है, बंब सिरे दा अत इतों बाद बंदे ही जम्मणों हट गए जदों बासी जम पिया। पर तेरे नाल दी चवल तू एक जम पी, तेरे कंपैरेटिव दूजी नहीं जमनी कोई। जिड्डी तू चवल है ना सिरे दी, तू कली है, तेरे तो बाद नहीं कोई जमनी एड्डी चवल। तेरी कोई भूआ दी कुड़ी, तेरी कोई मासी दी कुड़ी, तेरी कोई चाचे दी कुड़ी, तेरे अच्छा तेरे खानदान च तां सारियां जम्मियां उह सीता माता जिन्हां नूं तेरे साला छोह ते आउण दी लोड़ ही नहीं पई कदे, ते दूजे सारे जिहड़े जम्मदे है उह दूगले जम्मदे है। कदे आपदी किसे रिश्तेदारी चों आपदी मासी दी कुड़ी, भूआ दी कुड़ी, मामे दी कुड़ी, चाचे दी कुड़ी, किसे होर गांह पछां दी कुड़ी नूं छोह ते लै के तां आ माड़ा जिहा, फिर असीं कह देंगे भी वाकई बासी साहब तो बराबर बराबर है जमा जीरो जीरो बैलेंस करता, फिर कह देंगे। पर तू दूजिया दियां इज्जतां नूं ताड़ ताड़ करता पंजाब दियां नूं चवले, मेरी एक गल सुन ला, आपदा शो चलाउण वास्ते ते आपदी वाह वाह खट्टण पिछे, ते तैनू किसी ने हजे तिकर छेड़िया ही नहीं। तू पुछदा दूजे नूं भी किन्ने वारी रजाई च वड़े ते किन्ने वारी, ओ माई गॉड साला, ओ माई गॉड दा कहदा, ओ माई गॉड तू तां ओ माई गॉड है, मूंह टड के सौं बोलदा जिवें ओ ओ ओ कुड़ियां पंजाब दियां नाल नहीं तेरे नाल सौंगे हुंदे आ। साडा समाज यार तुरिया किधर नूं जांदा, ओ मैं एक ना रौले तो सारे ही पेंदे होंदे, बहुत पेंदे होंदे जदों मैं रही तो बाद तकरीबन तकरीबन रौले बहुत बंदे ने पेंदे होंदे। अंदर दी गल मेरी बेनती है पंजाब वालों भी अंदर दी गल ना अंदर बैठ के नमेड़ दो, क्यों तुसीं साला इहदे चवल दे शो ते जाके इहनूं पॉपुलैरिटी दिंदे हो, नाले तां इहदी वाह वाह कराउंदे हो, ते जिहड़ियां इहनूं बैठियां वेखी जांदियां हुंदियां आ लेडीज नूं बड़ा क्रेज है आबासी दा शो वेखण दा, ते होर बड़े बंदां नूं शो इहदा आबासी दा शो वेखण दा क्रेज है। असीं असल च सवाद च पै गए, सानूं ऐ हुंदा वी साडे नाल वाला पिंड किहड़ा है, अच्छा फलाने दी कुड़ी दी गल है उहनूं तां मैं जाणदा, अच्छा ओह फलाने पिंड दी कुड़ी दी गल है उहनूं तां मैं जाणदा, कोई नहीं कल नूं साला बोलण जोगा तां नहीं होगा जिहड़ा बासी दे शो ते आ गया। घटी क्यों जांदी है यार, आह बई आ जिहड़े वेखी जांदे माड़ा जिहा शेयर शोर ना पुगे, गल मैं फुद्दू जी करी जांदा कि बासी दे इन्ने ज्यादा बंदे उहदे हो गए वी उहनूं इन्ना प्यार करदे वी मेरे मेरे लाइव तों पासे हटण लग गए तुसीं। बासी एक ओह इंसान है जिहड़ा किसे दी धरी ढकी नहीं रहण दिंदा। जदों सियाणे कहिंदे हुंदे ना वी जे आपदी होवे गल ना जिहनूं आपदा दुख होवे किसे गल दा उह गल नूं अछालदा नहीं हुंदा ताणू, उह गल नूं दबदा हुंदा, मिट्टी पाउंदा हुंदा गल ते। अछालदा कौण हुंदा,
दुश्मन छालते होंगे। जे साड़ी आपकी कोई धी भैन हो असी उस गल नूं अछालांगे कि दबांगे, बस इतों ही समझ जो। जे कोई आपका साडा रिश्तेदार हो जिन्हों असी खास रिश्तेदार कहने हैं तो पता इतों ही लगता होंगे वो साड़ी गल नूं दबदा है कि ताणू उछालदा है। वो एक आसान जिमें कहते होंगे ना है बंदा ना बंदा दे वर्गी दी शकल कोई, हाँ हाँ बेटा कैसे हुआ क्यों हुआ कितनी बार हुआ, चवला जड़िया उन्होंने शोते उन्होंने बंद मैं यार मैं उन्होंने सोचते हैरान है भी तू तो आपके जवाकों कुड़ी उन्होंने 315 बोर का फैर मारो गोली कटो उन्होंने बिच दी ए शोते आने तो जदों एक धी भैन का रौला पैंदा ना किसी का तो जदों यह चवलां पुछदियां वी रजाई च किन्ने वारी बड़े उदों कल्ली उह धी भैन नहीं उहदा पूरा परिवार मरदा उहदा प्यो मरदा नाल उहदा भरा मरदा नाल उहदे होर कोई भैन मरदी है नाल उस पूरे परिवार की जिहड़ी हुंदी है ना बेइज्जती इन्नी हुंदी है वी जिवें आपां मुट्ठी भर के यूरिया रेह दी मारदे ना खेत च चला के उन्हां दी मुट्ठी भर के ना रेह वांगू वजदी है चला के खिलरदी है जदों इह चवलां दे शो ते आउणे तुसीं ऐदू तो शो ते आउण नालों तां यार तुसीं आपदी उस जे तुहाडी किसे धी भैण दा मसला जां आपदे बेटे दा मसला एक नूं मार दो मैनूं लगदा जां खाईए किसे चों जां एक नूं मार दो या इक मरदा तां मर जाए कहण दा मतलब पिछलियां तीन पीढ़ियां मार दें तुसी जदों इहदे शो ते आउणे ते आउण वालियां भी चार पंज पीढ़ियां मार दें जदों इहदे शो ते आउणे आ तुहाडे थोड़िया आने वाली नसलों नूं लोग कहणगे कि अच्छा उही जिहड़ी बासी ते शो ते फिरदी सी अच्छा तू उहदी भैण है अच्छा अच्छा वह तेरी भैण है जिहड़ी बासी दे शो ते देखी सी अच्छा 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 वह तेरी साली सी जिहड़ी बासी दे शो ते सी अच्छा तेरी भूआ सी उह जिहड़ी बासी दे शो ते सी अच्छा तेरी मामी सी उह अच्छा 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 तेरी चाची सी जिहड़ी बासी दे शो ते सी यार इन्ने वारी मरन नाल तां भैण चो तां एक वारी मरिया चंगा बंदा पंजाब तुरिया किधर नूं जांदा है पंजाब तुरिया किधर नूं जांदा है फिर नाल मां नूं लैंदा अगले शो च नैक्सट पार्ट बनाउंदा है जिवें साली कोई सीरी चलदी हुंदी है इहनू पुछे कोई सड़े नूं भी जे तूं एडा ही हैगा दम रखदा तां अगले दी गल नूं सिगरेट रख अगले दे परिवार नूं सिगरेट रख के कर जिहड़ा कुछ करना तूं तां अछालदा है तेरी आइडियोलॉजी की है अछालना आपका शो चलना आपकी पॉपुलैरिटी आपकी वाह वाह खिटनी आ बंदा बासी है बासी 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 टट्टू का बासी मैनू तो यार इन्ह बंद शो तो जाने वाले बंद की सोच की समझ नहीं आती भी बंद की सोच कितने खड़ी है उन्होंने वह बंदे कितने मर गए पंजाब के भी जिन्होंने माड़ी मोटी गल की भी भिणक लग जाती सी 315 बोर का फैर मार के गल दूजे पासे कर देंदे सी उदू पहला भी पुलिस की गल जाऊगी ध्यान च उदू पहला ना साडे पंजाबी तो वह सी जिहड़े संस्कार कर देंदे हुंदे सी ते कई अहिजे केस भी होए सी भी जिहड़े जदों विच चुगल बंदे चुगली कर देंदे सीगे ते अद्ध विचालों जिहड़ी लाश भी सिवां चों मतलब कढ़ा लैंदे सी अद्ध भुज्जी जी अद्ध कच्ची जी है ना जदों इहजे केस हुंदे सी पर साडे भैण चों लोकां च यार इन्नी अणख मर गई आ उह यार जे साह साले अज खत्म होंगे तां वी उही गल आ ते साडे गड्ड किहदे गड्डे दे आ जे अज ना मरिया 50 साल बाद 50 साल तो बाद तो उम्र ही है नहीं एक बंदे की 50 साल उम्र बचाने पिछे ना सी
तीन पीढ़ियां खत्म कर दें, यानी 150 साल खत्म कर दें, आपके दागे डल वा के बह जाने आप तो, जिंद अज भूआ वासी की शोह ते आ गई, जिंद अज भैन वासी के शोह ते आ गई, जिंद अज मासी वासी के शोह ते है, जिंद अज चाची ताई जां जिंदी मां, उदियां गां तीन चार पीढ़ियां खत्म। मैनू लगता नहीं सी यार, मैं सच्ची जे मैं 25 साल पिछे ध्यान मारा तो मैं लगता नहीं भी 25 साल बाद असं एडे चबल हो जाएंगे, भी आ चबल के शो शो ते जाके बैठ जा करांगे। वो कल्ला नहीं चबल, बैठने वाले भी है, भी असं एडे तीड़ हो जाएंगे। मैं सोच नहीं सकता पंजाब च साडे एडी गिरावट आ जूगी। जिन्ना पंजाब अज गिर गया, आ साला ना बंदा ना मनुख ना बंदा ना बंद वर्गी की साली कोई ये सोच ना शकल, अज जिहड़ा किहड़ा बासी दे ओ अच्छा अच्छा बेटा, ओ माई गॉड कितने बार बेटा, एक ही बार में, अच्छा बेटा दो बार में, अच्छा की है यार थोड़ी सोच, कितने गए साले हो, ओ अणखा कित्थे गईआं हो। आ भैण जो दुक्की दी चवल तुसीं सिर ते चढ़ाई हुई है, जिहड़ा किहड़ा अज बासी दा शो, बासी दा शो साला ऐ डिक्की जांदा हुंदा जिवें भैं चो ना कुंभ दा मेला लगना हुंदा, बासी दा शो लगना की है, इह की औकात है बंदे दी, इहदी कोई औकात है, किहदी इहने धरी ढकी रहिण दित्ती है। अज मैं सीधे सीधे शब्दों में एक गल कह रहा, मुंडे नूं भी ते कुड़ियां नूं भी, जे सानू असी मुंडे आ सानू जे गर्लफ्रेंडा चाहीदी ना, ते जां कुड़ियां उन्हां नूं बॉयफ्रेंड चाहीदे आ, ते अगे जाके विआह उहो ही होणे हुंदे आ, ਉਹ ਜਿਹਦੇ ਨਾਲ ਅਸੀਂ ਕਰਾਉਣਾ ਹੁੰਦਾ ਉਹ ਕਿਸੇ ਦੀ ਗਰਲਫ੍ਰੈਂਡ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਜਾਂ ਜਿਹਦੇ ਨਾਲ ਕੁੜੀ ਕਰਾਊਗੀ ਉਹ ਕਿਸੇ ਉਹਦਾ ਕੋਈ ਬੁਆਏਫ੍ਰੈਂਡ ਹੁੰਦਾ ਹੈ। ਅਤੇ ਫਿਰ ਇਹ ਗੱਲ ਪਹਿਲਾਂ ਹੀ ਦਿਮਾਗ 'ਚ ਪਾ ਕੇ ਰੱਖੋ, ਮੈਂ ਇਸ 'ਤੇ ਨਾ ਇੱਕ ਦਿਨ ਲੰਮੀ ਗੱਲ ਕਰੂੰਗਾ, ਟਕਾ ਕੇ ਕਰੂੰਗਾ, ਨਾਲੇ ਮੈਂ ਇਹ ਇਸ 'ਤੇ ਗੱਲ ਪੂਰੀ ਟਕਾ ਕੇ ਗੱਲ ਕਰੂੰਗਾ ਵੀ ਇਹ ਇਹ ਕਹਾਣੀ ਕੀ ਹੈ ਅਸਲ 'ਚ, टका के करूंगा। ओ यार सारी यदि प्राप्ति तो दस दो मैं कोई, मैं किन्ने चिर का देखी है ना, मैं यार बासी जहा है की है, पावर की है, मैं अमेरिका अमेरिका च खास मेरा भरा ही रहा, मैं पूछो मैं को पावर की है, कहता यार को आए हैं, कहता जज जूजो, मैं कनेडा च फोन करके पूछा मैं की पावर है, कहना जज आते को, मैं हूर न पूछा भैन छोला दसो यार साढ़े को एक शो करने वास्ते एक आइडिया चाहिए, शो करने वास्ते आइडिया चाहिए, लोगों की इज्जत चाहे ताड़ ताड़ हो जाए वो, तो साढ़े लोग हो जाए बासी साहब, ऐसे बासी रब है भी बासी फैसले करूंगा, हुण बासी कौन हुंदा किसे ते प्रेशर पाउण वाला रूह मारन वाला, की है इह बासी, इहदी की औकात है, इहनूं कदे आपदी धी भैण नूं लै के आ शो ते, कदे आपदे आपदी मां भैण सारे नूं उहनां नूं शो ते लै के आ, उहनां नूं पुछ कदे इह सारे सवाल भी थोड़ी कदे किसे नाल होई। अच्छा ये खानदान च भैन चो सीता माता जमदियां तुरियां आईया, सखियां सवित्रियां जमदियां तुरियां आईया, बाकी सारे लुच्चे लंडे पंजाब दे विच जिन्हां नूं ऐ पुछे कितने बार हुआ कैसे हुआ, ओ माई गॉड रिलेशन बने बेटा, ऐसा हुआ बेटा, एक पासे बेटा बेटा, दूजे पासे तैनूं शर्म आउणी चाहीदी है चवल नूं भी जिहड़ी तेरी पोतियां की उम्र की होंगी है, एक तो होंगी धियां की उम्र, पोतियां की उम्र में चवल पुछती होंगी है बेटा कितने बार रिलेशन बना, हजे दला कहना भी मैं पंजाब का,
ਕੋਈ ਨਹੀਂ, ਤੂੰ ਆਪਦਾ ਜਿਵੇਂ ਕਹਿੰਦੇ ਨਾ ਰੱਖ ਆਪਦਾ ਮਾੜਾ ਜਿਹਾ ਹਿਸਾਬ ਕਿਤਾਬ ਜਾ, ਜਿਵੇਂ ਤੈਥੋਂ ਹੁੰਦਾ ਸੂਤ ਕਰਕੇ ਤੈਨੂੰ ਉੱਥੋਂ ਤੱਕ ਧੋਊਗਾ ਪੁੱਤ, ਹੁਣ ਤੇਰੇ ਨਾਲ ਵਾਹ ਪੈ ਗਈ ਹੈ ਤਾਂ ਜਿੱਥੋਂ ਤੱਕ ਤੂੰ ਸੋਚਿਆ ਨਹੀਂ ਗਾ। ਤੂੰ ਬਸ ਹੀ ਦੂਜਿਆਂ ਦੇ ਪੋਤੜੇ ਫੋਲਦਾ ਫਿਰਦਾ, ਪੋਤੜੇ ਤਾਂ ਤੇਰੇ ਉੱਥੋਂ ਤੱਕ ਲਾਊਂਗਾ ਸਿਰੇ ਹੁਣ ਮੈਂ, ਤੇਰੇ ਜੰਮਣ ਵਾਲੇ ਤੈਨੂੰ ਜੰਮਣ ਤੇ ਪਛਤਾਉਣਗੇ ਵੀ ਆਹ ਕੀ ਕਰ ਬੈਠੇ। ਤੂੰ ਵੱਡਾ ਸਾਫ ਤੇ ਸਾਫ ਸੂਰਤ ਕਿਰਦਾਰ ਵਾਲਾ, ਤੈਨੂੰ ਕੋਈ ਪੁੱਛਣ ਵਾਲਾ ਹੀ ਹੈ ਨਹੀਂ, ਜਿਹੜਾ ਵਹਿਮ ਚ ਹੀ ਸੀਗਾ। ਅੱਧੇ ਪੰਜਾਬ ਦਾ ਜਲੂਸ ਕੱਢਤਾ ਇਹ ਬੰਦੇ ਨੇ, ਤੇ ਸਾਡਾ ਪੰਜਾਬ ਪੰਜਾਬ ਉਹੋ ਜਿਹਾ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਐਂ ਲੱਗਦਾ ਵੀ ਜੋ ਕੁਛ ਇਨਸਾਫ ਪਿਆ ਸਾਰਾ ਉਹ ਸਾਡਾ ਬਾਸੀ ਦੇ ਸ਼ੋਅ 'ਤੇ ਪਿਆ। ਬਾਸੀ ਬੂਸੀ ਕੋਲੇ ਭਰਾਵੋ ਕਿਸੇ ਕੋਲੇ ਕੁਛ ਨਹੀਂ, ਇਹ ਤੁਹਾਡੇ 'ਤੇ ਕੋਈ ਦਮ ਨਹੀਂ ਰੱਖਦਾ ਇਹ ਬੰਦਾ ਵੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਾਲਾ ਇਹ ਪੁੱਛੇ ਜ਼ੋਰ ਦੇ ਕੇ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਆਹ ਹੈ ਜਾਂ ਉਹ ਹੈ ਜਾਂ ਫਲਾਣਾ ਜਾਂ ਧੀਕੜਾ, ਇਹਦੇ ਕੋਲ ਕੋਈ ਇਹ ਕੋਈ ਰੱਬ ਨਹੀਂ ਗਾ। ਇਹਨੂੰ ਜਦੋਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸ਼ੋਅ 'ਤੇ ਬੁਲਾਉਂਦਾ ਇਹਦੀ ਉੱਥੋਂ ਤੱਕ ਧੀ ਭੈਣ ਇੱਕ ਕਰੋ ਜਿੱਥੋਂ ਤੱਕ ਇਹ ਤੁਹਾਡੀਆਂ ਕਰੀ ਜਾਂਦਾ, ਅਤੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਹਜੇ ਪਤਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਲੱਗਦਾ ਵੀ ਕਿਵੇਂ ਕਰੀ ਜਾਂਦਾ। ਜਿਹਨੂੰ ਆਈ ਪੁੱਛ ਲੈਂਦਾ ਸਿੱਧਾ ਇਹ ਵੀ ਕਿੰਨੇ ਵਾਰੀ ਰਜਾਈ 'ਚ ਵੜੇ, ਹਜੇ ਧੀ ਭੈਣ ਹੋਰ ਇੱਕ ਕਰੂਗਾ ਤੁਹਾਡੀ ਹਜੇ। ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਜੇ ਕਿਸੇ ਮੇਰੇ ਵਰਗੇ ਨਾ ਵੜ ਗਿਆ ਨਾ ਰਜਾਈ 'ਚ ਕਿਸੇ ਦਿਨ, ਤਾਂ ਪੁੱਤ ਦੂਜੇ ਨੂੰ ਪੁੱਛਣਾ ਭੁੱਲ ਜਾਏਗਾ ਵੀ ਰਜਾਈ 'ਚ ਕਿੰਨੇ ਵਾਰੀ ਵੜੇ ਸੀਗੇ। ਬੱਚਾ ਰਜਾਈਆਂ 'ਚ ਵੜਦੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਫਲਾਨਾ ਧੀਕੜਾ ਔਂਕੜਾ ਹੈ, ਭੈਣ ਚੋ ਲੱਛਣ ਕੀ ਫੜਿਆ? ਮੈਂ ਤਾਂ ਲੱਛਣ ਤੋਂ ਹਲਾਣਾ ਯਾਰ ਬੰਦੇ ਦੇ, ਵੀ ਇਹਦੇ ਲੱਛਣ ਕੀ ਫੜਿਆ ਇਹਦੇ ਕੋਲ? ਆ ਯਾਰ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਜਿਹਨੂੰ ਜ਼ਿਆਦਾ ਪਤਾ ਤਾਂ ਸਾਲਾ ਮੈਨੂੰ ਦੱਸੋ ਵੀ ਇਹਦੇ ਕੋਲ ਪਾਵਰ ਪੂਵਰ ਕੀ ਹੈ ਇਹਦੇ ਕੋਲ, ਕੀ ਏਡਾ ਫਿਰ ਡੀਸੀ ਲੱਗਿਆ ਹੋਇਆ ਜਾਂ ਇਹਦੇ ਕੋਲ ਸਾਰੀ ਵਰਲਡ ਦੀ ਕਿਹੜੀ ਪਾਵਰ ਹੈ ਇਹਦੇ ਕੋਲ? ਇਹ ਪੁੱਛੇ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਵੀ ਰਜਾਈ 'ਚ ਕਿੰਨੇ ਵਾਰੀ ਵੜੇ, ਜਾਂ ਹਨੀਮੂਨ 'ਤੇ ਗਏ ਕੌਣ ਗਿਆ ਨਾਲ, ਇਹਦੇ ਕੋਲ ਪਾਵਰ ਹੈਗੀ ਹੈ ਜੀ? ਇਹੋ ਜਿਹੀ ਪਾਵਰ ਇਹਨੂੰ ਤਾਂ ਛੱਡੋ, ਇਹ ਤਾਂ ਚਵਲ ਹੈਗੀ ਹੈਗੀ ਹੈ। ਵਰਲਡ 'ਚ ਕਿਸੇ ਕੋਲ ਇਹੋ ਜਿਹੀ ਪਾਵਰ ਹੈਗੀ ਹੈ ਜਿਹਨੂੰ ਕਾਨੂੰਨ ਇਹ ਹੱਕ ਦਿੰਦਾ ਹੋਵੇ ਵੀ ਜਿਹੜਾ ਪੁੱਛ ਸਕਦਾ ਹੋਵੇ ਸਕਰੀਨ 'ਤੇ ਸਾਰਿਆਂ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਵੀ ਭਾਈ ਤੁਸੀਂ ਕਿਵੇਂ ਹਨੀਮੂਨ 'ਤੇ ਗਏ, ਕਿੰਨੇ ਵਾਰੀ ਕੀਤਾ ਅਤੇ ਕੀ ਕੀਤਾ? ਇਹੋ ਜਿਹਾ ਕੋਈ ਕਿਸੇ ਕੰਟਰੀ 'ਚ ਇਹੋ ਜਿਹਾ ਕੋਈ ਨਾ ਕੋਈ ਲਾਅ ਹੈਗਾ? ਜਿਵੇਂ ਨੇ ਚਵਲ ਨੇ ਆਪਦਾ ਆ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤਾ ਵਿਆਹ ਦਾ, ਆ ਦੱਸੋ ਮਾੜਾ ਜਿਹਾ ਕੋਈ ਇਹੋ ਜਿਹਾ ਕੋਈ ਲਾਅ ਹੈਗਾ? ਹੈਗਾ ਕੋਈ ਲਾਅ ਇਹੋ ਜਿਹਾ? ਸੈੱਟ ਹੁੰਦਾ ਪੁੱਤ, ਹੁਣ ਤੈਨੂੰ ਦੱਸਾਂਗੇ ਅਸੀਂ ਵੀ ਕਿੰਨੇ ਵਾਰੀ ਕਿਹੜਾ ਰਜਾਈ 'ਚ ਵੜਿਆ। ਸੋ ਤੁਹਾਡਾ ਸਾਰਿਆਂ ਦਾ ਧੰਨਵਾਦ ਬਾਈ, ਜਿੰਨੇ ਕੁ ਬੰਦੇ ਵੇਖੀ ਜਾਂਦੇ ਇਹਨੂੰ ਬਾਹਲਾ ਨਾ ਕਰੋ ਸ਼ੇਅਰ, ਮੈਨੂੰ ਕੋਈ ਵਿਊਆਂ ਦਾ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ ਗਾ, ਪਰ ਇਹਨੂੰ ਉਹ ਉਸ ਬਾਸੀ ਜੇ ਤੱਕ ਪਹੁੰਚਾ ਦਿਓ, ਉਹ ਘੱਟੋ ਘੱਟ ਮੇਰੀ ਗੱਲ ਦਾ ਕਿਤੇ ਨਾ ਕਿਤੇ ਸਾਲਾ ਜਵਾਬ ਦੇਵੇ, ਠੀਕ ਹੈ? ਵੀ ਉਹਦੇ ਕੋਲ ਇਹੋ ਜਿਹੀ ਕਿਹੜੀ ਪਾਵਰ ਹੈ, ਸੁਪਰੀਮ ਪਾਵਰ ਹੈ ਵੀ ਉਹ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਇੱਥੋਂ ਤੱਕ ਪੁੱਛੇ ਵੀ ਕਿੰਨੇ ਵਾਰੀ ਕਿੱਥੇ ਵੜੇ ਅਤੇ ਕਿੱਥੇ ਤੁਸੀਂ ਕੀ ਕੀਤਾ? ਇਹ ਉਸ ਤੱਕ ਜ਼ਰੂਰ ਪਹੁੰਚੇ। ਬਸ ਇੰਨੀਆਂ ਕੁ ਬੇਨਤੀਆਂ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਮੇਰਾ ਜਿਵੇਂ ਕਹਿੰਦੇ ਮੇਰੇ ਵੱਲੋਂ ਪਿਆਰ ਭਰੀ ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ, ਪਰ ਮੈਂ ਆਹ ਜਿੰਨੀ ਲੈਂਗੁਏਜ ਬੋਲ ਜਾਂਦਾ ਨਾ, ਮੈਂ ਤਾਂ ਇੰਨੀ ਤੋਂ ਵੀ ਸ਼ਰਮ ਆਉਂਦਾ, ਪਰ ਹੁਣ ਮੈਨੂੰ ਐਂ ਲੱਗਦਾ ਹੁੰਦਾ ਵੀ ਜਿਵੇਂ ਲੋਹੇ ਨੂੰ ਲੋਹਾ ਵੜਦਾ, ਜ਼ਹਿਰ ਨੂੰ ਜ਼ਹਿਰ ਮਾਰਦਾ, ਇਹਨਾਂ ਸਾਲਿਆਂ ਨੂੰ ਇਹੋ ਜਿਹਾ ਜਵਾਬ ਦੇਣ ਪਿੱਛੇ ਮੈਨੂੰ ਕੁਛ ਸ਼ਬਦ ਇਹੋ ਜਿਹੇ ਬੋਲਣੇ ਪੈ ਜਾਂਦੇ। ਮੈਂ ਫਿਰ ਵੀ ਬੋਲਣਾ ਨਹੀਂ ਚਾਹੁੰਦਾ ਹੁੰਦਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਮੈਨੂੰ ਪਤਾ ਵੀ ਇਹ ਇਹ ਮੇਰਾ ਕੁਛ ਧੀਆਂ ਭੈਣਾਂ ਨੇ ਵੀ ਮੇਰੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਸੁਣਨੀਆਂ ਹੁੰਦੀਆਂ, ਮੇਰਾ ਲਾਈਵ ਦੇਖਣਾ ਹੁੰਦਾ, ਪਰ ਮੈਂ ਫਿਰ ਵੀ ਆਪਦੇ ਆਪ 'ਚ ਕੰਟਰੋਲ 'ਚ ਰੱਖ ਕੇ ਗੱਲ ਕਰਨੀ ਚਾਹੁੰਦਾ ਹੁੰਦਾ। ਪਰ ਇਹ ਜਿਹੀਆਂ ਚਵਲਾਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਇਹ ਸਾਰੇ ਇਹਨਾਂ ਹੱਦਾਂ ਪਾਰ ਕਰਾ ਦਿੰਦੀਆਂ। ਸੋ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਜੀ, ਬਹੁਤ ਸਾਰਾ ਪਿਆਰ ਸਤਿਕਾਰ।